अस्सलाम वालेकुम। रियाद इंस्टॉलमेंट कार जी। तो मेरे दोस्तों कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक न्यू गाड़ी आई है, हुंडई कोना 2022 मॉडल ग्रे कलर में। नंबर चेक कर लें, 9431 इस गाड़ी का नंबर है। 22 मॉडल है। LED लाइटें लगी हुई हैं। किसी भी मेरे भाई को ये गाड़ी सऊदी अरेबिया में इंस्टॉलमेंट पे चाहिए तो वो हमारे पर्सनल पे रब्ता कर सकता है। इंस्टॉलमेंट पे गाड़ियाँ अवेलेबल हैं हमारे पास। ये हुंडई कोना 2022 मॉडल है, छोटी गाड़ी, नुसफुल गाड़ी है। इसमें बैक कैमरा लगा हुआ है, अंदर LED लगी है, बसमा स्टार्ट है। ये आपको इंस्टॉलमेंट पे मिल जाएगी। जिस भी किसी भाई को चाहिए व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं, नंबर मेंशन है स्क्रीन पे। ये आप इसका बैक साइड मुकम्मल रिव्यू चेक कर लें। गाड़ी किसी भी जगह से मेन एक्सीडेंट नहीं है। गाड़ी को जहाँ से मर्ज़ी आप कंप्यूटर फास्ट भी करवा सकते हैं। अलॉय रिम इंस्टॉल है गाड़ी में। अंदर से आपको इसका इंटीरियर चेक करवा देता हूँ मैं। इंजन, गेयर, एयरबैग, हर चीज़ मेरे भाई इसकी बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल ओके है। ये चेक कर लें, ऑटोमेटिक गाड़ी है। और ये चेक कर लें, बसमा स्टार्ट है, LED लगी हुई है, मल्टीमीडिया स्टीयरिंग है, क्राउज़ है गाड़ी में, आप चेक कर लें, क्राउज़ कंट्रोल है। और ये 1,47,000 किलोमीटर चली है सिर्फ। ठीक हो गया। बहुत ही प्यारी कंडीशन में गाड़ी है मेरे भाई। सिर्फ इंस्टॉलमेंट वाले रब्ता कर लें, कैश गाड़ियाँ हम सेल नहीं करते। ये देख लें आप, बैक साइड से भी बिल्कुल साफ़ कंडीशन में गाड़ी है मेरे भाई। ठीक हो गया। चेक कर लें आप, ये देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी गाड़ी है मेरे भाई। ये सिर्फ एक बार सर्विस होने वाली है, थोड़ी गंदी है अंदर से, बाकी एक्सीडेंट नहीं है गाड़ी। ठीक है। ये सिर्फ इंस्टॉलमेंट पे मिल जाएगी आपको। नंबर मेंशन कर देता हूँ, 0590471830। ये हमारा व्हाट्सअप का नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है। गाड़ी ख़रीदने के लिए जो हमारी शराइत हैं, जो रिक्वायरमेंट्स हैं, इसके लिए आपके पास इकामा होना चाहिए वैलिड, लाइसेंस वैलिड होना चाहिए आपका, और एक आदमी की गारंटी चाहिए होती है साथ में। कोई भी आदमी हो जाए, आपका भाई हो जाए, दोस्त हो जाए, उसे साथ लेके आएँ, गाड़ी मिल जाएगी आपको। इसके लिए कोई बैंक स्टेटमेंट, कोई कफ़ील का पेपर, कोई सैलरी पेपर की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ इकामा और लाइसेंस वैलिड हो आपका, और एक गारंटर बंदा होना चाहिए साथ में, गाड़ी मिल जाएगी आपको। प्राइस के लिए आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। ठीक है। इसके अलावा और भी गाड़ियां मौजूद हैं हमारे पास, ये चेक कर लें। हमारा वेयर हाउस ये फुल है गाड़ियों के साथ। इसमें सुजुकी डिज़ायर वगैरह है, करोला खड़ी है हमारे पास, अलेंत्रा है, यारस वगैरह खड़ी हैं हमारे पास। सब गाड़ियाँ मौजूद हैं, चेक कर सकते हैं। किसी भी मेरे भाई को सऊदी अरेबिया में किस्तों पर गाड़ी चाहिए तो वो रब्ता कर सकता है हमारे साथ। ठीक है। हमारे पास हर किस्म की गाड़ी मौजूद होती है। 1500-1600 किस्त से लेकर मेरे भाई 3000 किस्त तक गाड़ियाँ अवेलेबल हैं। तो किसी भी मेरे भाई को गाड़ी चाहिए व्हाट्सएप पे हमारे साथ कांटेक्ट कर सकता है। नंबर मेंशन कर दिया आपको। थैंक यू।